नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको सूखी खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही रामबाण नुस्खे बताएंगे। दोस्तों, सूखी खांसी कई कारणों से हो सकती है। सही कारण को पहचानने से सही इलाज करना आसान हो जाता है। इसलिए सूखी खांसी खत्म करने के उपाय जानने से पहले आइए जान लेते हैं सूखी खांसी होने की वजह। नाक और गले की एलर्जी खांसी होने के कारण आपको सूखी खांसी हो सकती है। अगर आपको अस्थमा या टीबी जैसे सांस की बीमारी हो तो यह भी एक मेन वजह हो सकती है। सूखी खांसी को दूर करने के कुछ आसान घरेलू उपाय। नंबर 1, शहद। सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में एक चम्मच शहद दिन में 3 बार लें। इससे आपको राहत मिलेगी। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। नंबर 2, गर्म पानी। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारे करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। जब आप नमक मिले पानी से गरारा करते हैं तो गले का दर्द और खांसी ठीक होने लगती है। नंबर 3, काली मिर्च। काली मिर्च अपने औषधीय गुणों के लिए जानी जाती है। इसका गुण सूखी खांसी पर भी लगाम लगाता है। काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर खाने से गले में आराम मिलता है और सूखी खांसी से राहत मिलती है। नंबर 4, मसाला चाय। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय सूखी खांसी को दूर करने में सबसे अच्छी मानी जाती है। तो दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और वीडियो को लाइक करना व शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।